सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। देखिए फ्रेंड्स, आज मेरे पास एक कूलर का मोटर रिपेयर होने के लिए आया है, जो कि लोकल मेड ही है, लेकिन इसका स्ट्रैक 1 इंच में है। ये काफ़ी वैसे तो बेहतर मोटर, जो मोटर 1 इंच में आता है वो काफ़ी बेहतर कराता है। उसका लास्टिंग और उसका परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा रहता है। ये 132 वाट में है और इसमें 4 एमएफडी का कैपेसिटर लगेगा। देखिए फ्रेंड्स, इसमें समस्या है, इसमें कस्टमर का कहना है कि इसमें लाइन तो जा रहा है, यानी कि ये कूलर करंट ले रहा है, लेकिन ये चल नहीं रहा है। तो चलिए हम पहले आपको एक बार चेक करके ही दिखाते हैं। देखिए, पहले आप इसके कनेक्शन को समझ लें। ये रहा मेरा जो वायर है, ये कॉमन कहलाता है। ये हुआ रेड, ये लो स्पीड कहलाता है। ब्लैक हाई स्पीड और वाइट मीडियम स्पीड होता है। देखिए, जो कि यहाँ पर डायग्राम के हिसाब से लिखा होगा। इसमें A1 A2 देखिए, ब्लू जो है कॉमन है, ब्लैक हाई स्पीड है, वाइट लो मीडियम है और रेड यानी कि सबसे लो है। और इसमें कैपेसिटर के लिए अलग से 2 येलो वायर आया हुआ है। तो हम क्या करते हैं, जब इसमें ये ब्लू वायर रेड है तो हम ब्लू वायर कॉमन है, तो कॉमन में हम एक वायर को लगा लेते हैं। देखिए, हम इसमें कॉमन में एक वायर को लगा लेते हैं। अब हम सिंपली इसको सीरीज में डाल लेते हैं। देखिए, ये हमारा सीरीज बोर्ड। देखिए, हम इसमें इसको अटैच कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले आपके पास कोई भी मोटर है तो आप सबसे पहले उसका बॉडी अर्थ चेक कर लें। देखिए, इसमें कोई बॉडी अर्थ नहीं है। हम थोड़ा सा अपना सीरीज बोर्ड को करीब ला दे रहे हैं, देखिए, ताकि आपको दिखे। अब हम इसमें ब्लैक वायर पर इसका सप्लाई देंगे। देखिए, इसमें आपको कुछ आवाज़ भी सुनाई देगा। देखिए, इसमें कुछ सुनाई भी दे रहा है। और सीरीज बल्ब पर भी ग्लो कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। देखिए, इसमें लाइन जा रहा है, यानी कि मोटर ये लाइन ले रहा है, चल नहीं रहा है। देखिए, हम रेड पर भी सटाते हैं। देखिए, वही कंडीशन, आवाज़ भी आ रहा होगा गू का। देखिए, अभी इसमें ये तो कंफर्म हुआ कि मेरा सप्लाई जा रहा है, जबकि फिर भी मेरा मोटर नहीं चल रहा है। तो आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, इसमें किस कारण से ऐसा होता है, आखिर ये कैसे ठीक होगा? क्या इसका कॉइल जल गया है या फिर इसका बूस्ट सपोर्ट सही है? तो फ्रेंड्स, हम आपको बता दें कि इसका बूस्ट सपोर्ट सही है, क्योंकि इसका बूस्ट सपोर्ट हमने करीब 2 महीना पहले ही बदला था। ये किसी दुकानदार का ही कूलर मोटर है, जो कि मेरे पास रिपेयर कराने के लिए लाया है। तो उसका बूस्ट और सपोर्ट हमने 2 महीना पहले ही चेंज किया था। देखिए, ये इसका बूस्ट चेंज है, क्योंकि रिपीट की जगह पर हमने इसमें नट बोल्ट लगा कर टाइट कर दिया था। अब बारी आता है कि आखिर हम कैसे चेक करें कि इसमें फॉल्ट कहाँ है। तो सबसे पहले उसको चेक करने के लिए इस कैपेसिटर का वायर को आप डिस्कनेक्ट कर लें। तो हम इस कैपेसिटर के वायर को इस तरह से काट देते हैं। देखिए, काटने के बाद आप इसको एक बार इस तरह से इसको छील लें। अब हम आपको चेक करना बताते हैं। थोड़ा सा हम फोन को इस तरह से, देखिए, उम्मीद है कि आपको दिख रहा होगा। अब फिर से ये जो ब्लू वायर है, ब्लू वायर में सीरीज के एक वायर को हम इस तरह से जोड़ लेते हैं। देखिए, हम इसको जोड़ लिए। अब बारी बारी से हम सारे वायर पर एक एक बार टच करके देखेंगे। देखिए, ये रहा मेरा सीरीज बोर्ड, सीरीज बल्ब सभी पर ग्लो होना चाहिए। ब्लैक पर भी ग्लो होना चाहिए। देखिए, ब्लैक पर भी ग्लो होना चाहिए, जो कि ये ग्लो नहीं हो रहा है। रेड पर भी देखिए, ब्लैक ना वाइट पर ग्लो हो रहा है, ना ब्लैक पर ग्लो हो रहा है, और ना ही रेड पर, और ना ही येलो पर, जबकि इस पर मेरा लाइन ग्लो हो रहा है। ये वाला पर बल्ब ग्लो हो रहा है, ब्लैक पर भी ग्लो नहीं हो रहा है, रेड पर भी ग्लो नहीं हो रहा है, और वाइट पर भी ग्लो नहीं हो रहा है, जबकि यहाँ पर ग्लो हो रहा है और कंडेंसर के एक वायर पर ग्लो नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स,
अब ये क्या होगा, अब ये तो कुछ जो नए लोग होंगे तो वो कंफ्यूज हो गए होंगे कि इसका कॉइल गया। तो हाँ, इसका कॉइल वास्तव में गया। हो सकता है इसमें पानी गया हो, या फिर हो सकता है ये कॉइल जल गया हो, या फिर हो सकता है ये जला ना हो, अंदर से ये रिपेयर होने लायक हो। तो उसके लिए हम सबसे पहले इस मोटर को खोल लेते हैं। खोलने के लिए आप 8-9 रिंच का सहायता लें। खैर जो भी हो, हम इसको देखते हैं। इसका कवर को हम इस साइड से बाहर निकाल लिए। देखिए इसमें थोड़ा बहुत नमी गया है, तो कोई नहीं, हम देखते हैं ये रिपेयर होने लायक है या नहीं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका जो ये बांधा हुआ है हम इसको काट लेते हैं। काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं ये 3 स्पीड का कनेक्शन करने में, ये आखिर कनेक्शन होता कैसे है। तो हम इस पर भी कोशिश करेंगे कि वीडियो बनाएं। और 3 स्पीड मोटर पर भी मेरा एक भी वीडियो नहीं है, ना ही 3 स्पीड कोई कूलर पर है और ना ही 3 स्पीड कोई फैन पर है। तो कोशिश रहेगा कि हम आपको 3 स्पीड बिल्कुल नया तरीका से बताएं, जो कि मेरे पास नया तरीका है। जिस तरह से हम वाइंडिंग करते हैं हम आपको एक बार ज़रूर बताने का कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले क्या कर लें, धीरे धीरे से एक एक स्लेविंग को आप उठाएं। देखिए सबसे पहले आप ब्लू जो कि कॉमन वायर है उसको आप एक बार देखिए अच्छा से। देखिए हम सबसे पहले ब्लू वायर का स्लिप हटाएंगे। आखिर ब्लू वायर का पहचान कैसे होगा, तो ब्लू वायर का पहचान ये कॉमन होता है, इसमें स्टार्ट और लोड से एक एक वायर अटैच होता है। ये ब्लू वायर आपका हो जाएगा। देखिए ब्लू वायर मेरा सेफ है बिल्कुल। आपको थोड़ा सा नज़दीक से हम दिखाने का कोशिश कर रहे हैं। देखिए मेरा ब्लू वायर हो गया। ये हो गया मेरा सबसे लो स्पीड रेड। देखिए जो कि ये मेरा टूट गया। अब ये पता नहीं टूटा कहाँ से है, देखिए यहाँ पर है। ये हो गया मेरा रेड वायर, तो हम उसको भी देखेंगे। ये हुआ मेरा वाइट वायर, ये भी देखने से तो सेफ ही लग रहा है। अब हम इसको चेक करेंगे। ये रहा मेरा ब्लैक वायर, इसको भी अब देख लेते हैं। सबसे पहले हम सारे वायर को एक एक बार खोल लेते हैं। देखिए ये भी मेरा बिल्कुल सेफ है। अब हम सीरीज वायर की सहायता से चेक करते हैं कि आखिर समस्या है तो है कहाँ। देखिए हम सबसे पहले सारे वायर को हटा लेते हैं। देखिए हम ये सारे वायर को हटा लेते हैं। ये हुआ मेरा वाइट वायर। ये हुआ मेरा ब्लैक वायर, जो कि कैपेसिटर और प्लस हाई स्पीड होता है। हम इसको भी हटा लिए। ये हुआ मेरा कैपेसिटर, जो कि ब्लैक हाई स्पीड के साथ कनेक्ट होता है। इसको भी हम हटा लिए। ये रहा मेरा स्टार्टिंग, जो कि कंडेंसर में आता है। देखिए अब हम देखिए ये हुआ मेरा कॉमन वायर, ये हुआ मेरा स्टार्टिंग वायर। तो सबसे पहले आप क्या करें, सबसे पहले आप ये डिफाइन हो जाए, आप सबसे पहले आप ये डिफाइन कर लीजिए कि इसका स्टार्ट कॉइल और लोड कॉइल सही है या नहीं। यानी कि
या फिर आप ये चेक कर ले कि किस कॉइल में समस्या है, या स्टार्ट में है या फिर लोड में है। तो हम क्या करेंगे उसके लिए हम आपको बताते हैं, हम अपना तरीका अपनाते, हम जो तरीका अपना यूज करते हैं हम वो आपको बताने का कोशिश करते हैं। देखिए हम, ये हो गया मेरा सीरीज वायर। अब ये हो गया मेरा एक कॉमन, यानी कि कॉमन, इसमें स्टार्ट का भी वायर टच होता है, इसमें एक स्टार्ट का वायर ज्वाइंट होता है और एक लोड का, तो इसमें दोनों का वायर ज्वाइंट होता है। तो हम सबसे पहले स्टार्ट को चेक कर लेते हैं, क्या मेरा स्टार्ट सही है। तो हाँ, इससे हमको ये पता चल रहा है कि मेरा स्टार्ट कॉइल बिल्कुल सही है। तो अब स्टार्ट कॉइल सही है तो हम उसके बाद इसका लोड वायर को भी चेक कर लेते हैं, लोड वायर मेरा लोड कॉइल सही है या नहीं। तो अब हम सबसे पहले स्टार्ट कॉइल, तो इससे ये पता चला कि मेरा स्टार्ट कॉइल बिल्कुल सही है। अब हम इसके लोड कॉइल को चेक करेंगे कि क्या मेरा लोड कॉइल सही है या नहीं। तो देखिए हम कॉमन से चेक किए, स्टार्ट बता रहा है, तो मेरा लोड का वायर भी ब्लैक वाला वायर जिसमें ब्लैक वायर अटैच था वो वाला कॉइल बताना चाहिए, वो वाला वायर बताना चाहिए अगर मेरा लोड कॉइल सही होगा। तो देखिए हम यहाँ से टच किए और ये मेरा स्टार्ट बता रहा है, तो मेरा लोड भी ये बताना चाहिए। देखिए जबकि मेरा लोड कॉइल नहीं बता रहा है, यानी कि इससे ये पता चला कि मेरा लोड कॉइल में दिक्कत है। तो लोड कॉइल में दिक्कत है तो आखिर दिक्कत है तो है कहाँ से। तो सबसे पहले आप फिजिकली थोड़ा सा चेक कर लें, कहीं दिक्कत नज़र आ रहा है तो थोड़ा सा यहाँ पर पानी लगा है, इससे खैर कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। तो हम कैसे चेक करेंगे कि इसमें समस्या कहाँ से है, कहाँ से समस्या है और कहाँ से समस्या नहीं है। तो उसके लिए हम आपको एक तरीका अब बताते हैं। देखिए सबसे पहले आप, ये वाला वायर है, आप इसको ऐसे ही पहले छोड़ दीजिए। ये मेरा जो कॉमन, ये हो गया मेरा कॉमन वायर। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम आपको ये चेक करना बताएंगे कि आखिर फॉल्ट ये 4 कॉइल में है, 1 2 3 और ये 4। तो हम सबसे पहले ये डिफाइन होंगे, सबसे पहले ये हम डिफाइन करेंगे कि आखिर दिक्कत किस कॉइल से है, या तो ये कॉइल से है या फिर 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 2 कॉइल से है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इस कॉइल का जो स्टार्टिंग लूप है इसको हम छोड़ देंगे, यानी कि ये जो मेरा लूप है, अब इसके हम लोड वाले वायर यानी कि जो कनेक्शन वाला वायर आता है इसको हम थोड़ा सा इस तरह से रगड़ लेंगे। देखिए हम थोड़ा सा इसको रगड़ लेते हैं, हम इसको थोड़ा सा रगड़ लिए। अब हम क्या करेंगे, देखिए अगर ये मेरा कॉइल सही होगा, अगर ये मेरा कॉइल सही होगा, देखिए हम, ये कॉमन हो गया, अगर ये मेरा कॉइल सही होगा तो कॉमन से यहाँ पर जलना चाहिए। देखिए ये मेरा बिल्कुल जल रहा है और इधर से, यानी कि ये जो, देखिए कॉइल किधर से किधर गया है, देखिए इसमें कनेक्शन, इससे कनेक्शन इसमें गया है, फिर इससे कनेक्शन इसमें गया है और फिर इससे कनेक्शन इसमें आया हुआ है। यानी कि अगर मेरा कॉइल यहाँ से ये सही होगा तो यहाँ से यहाँ पर जलना चाहिए, और इधर से मेरा तीनों कॉइल सही होगा तो इधर से मेरा इधर जलना चाहिए, जो कि नहीं चल रहा है। यानी कि अभी भी ये कंफर्म हुआ कि मेरा एक कॉइल बिल्कुल सही है। अब हम दूसरे कॉइल में इसी तरह से जाएंगे। अब यहाँ पर भी मेरा एक ठो कनेक्शन है, तो हम इसको भी थोड़ा सा इस तरह से छील लेंगे, थोड़ा सा इस तरह से रगड़ लेंगे। देखिए यहाँ पर भी हम थोड़ा सा रगड़ लिए। अब इसको यहाँ से टच करेंगे, देखिए कॉमन वाला, यानी कि ये नहीं बता रहा है। या तो हो सकता है इस कॉइल में दिक्कत है या फिर हो सकता है इधर से और कहीं दिक्कत है। तो हम ये कैसे कंफर्म हो, हम तो ये इधर से कंफर्म हो लिए कि मेरा ये कॉइल सही है और इस कॉइल में सप्लाई नहीं आ रहा है, यानी कि इससे हमको तो ये पता चल रहा है कि इसी कॉइल में दिक्कत है। तो हम इधर से अब चेक करेंगे, यानी कि जो अब इधर से मेरा लास्ट वायर आया है, लोड कॉइल का 2 लूप होता है, एक इनर सिरा एक आउटर सिरा। तो इनर सिरा से मेरा फर्स्ट कॉइल पर लाइन आ रहा है और सेकंड कॉइल पर लाइट नहीं जा रहा है। तो हम इधर से अब चेक कर लेते हैं। देखिए इधर से लाइट जा रहा है, यानी कि इससे तो ये पता हुआ, इससे ये पता चला कि मेरा एक कॉइल और इधर से 2 कॉइल बिल्कुल सही है, और इधर से हम एक कॉइल चेक कर लिए, यानी कि मेरा एक कॉइल, ये कॉइल सही है और इधर से हम चेक कर रहे हैं मेरा 2 कॉइल सही है, 1 2 3, यानी कि इससे हमको ये पता चला कि मेरा 3 कॉइल बिल्कुल सही है, 1 2 और 3। अब हमको डाउट आ रहा है कि मेरा इस कॉइल में दिक्कत है, ये वाला कॉइल में समस्या हमको नज़र आ रहा है। देखिए ये भी हम कंफर्म हो लेते हैं कि आखिर समस्या कैसे नज़र आ रहा है। देखिए इस कॉइल में 2 सिरा होता है,
देखिए इस कॉइल में 2 सिरा है मेरा, देखिए एक ये है और ये है। थोड़ा सा हम आपको करीब से दिखाने की कोशिश करें। देखिए ये रहा मेरा एक सिरा, ये आप ये तार टूटा है तो आप इसको ये मत सोच लीजिएगा कि यही तार टूटा है, ये स्पीड का वायर है। अगर ये कॉइल का वायर होगा तो हम आपको बताएंगे किस तरह से जोड़ा जाएगा। देखिए ये मेरा दोनों लोड का वायर है, देखिए ये मेरा आउटर वायर हो गया और ये मेरा इनर वायर हो गया। देखिए ये मेरा एक तो स्पीड का वायर आया हुआ है। तो देखिए हमको यहाँ से और यहाँ पर बताना चाहिए, जबकि नहीं बता रहा है। और अगर ठीक हो जाएगा तो हम आपको यहाँ भी चेक करके बताएंगे कि ये बताएगा, ये बिल्कुल सही होगा तो यहाँ से यहाँ पर लाइट आएगा। तो हम आखिर चेक कर लेते हैं कि समस्या है तो है कहाँ। देखिए फ्रेंड्स, एक ठो वायर तो हमको यहाँ पर नज़र आ रहा है। देखिए ये मेरा वायर, यानी कि इससे ये पता चल रहा है कि मेरा स्पीड का वायर, देखिए इसमें 2 वायर हमको नज़र आ रहा है। देखिए आपको नज़र आ गया होगा, इधर से मेरा 2 वायर और इधर से 1 वायर, यानी कि एक वायर जो मेरा होगा इस कॉइल के लिए होगा और एक वायर जो पतला वाला होगा वो स्पीड के लिए होगा, जो कि सबसे लो स्पीड होगा। तो हम ये कैसे कंफर्म होके कि मेरा कौन सा वायर कहाँ है। तो देखिए फ्रेंड्स, स्पीड का वायर पतला होगा और जो कि लोड का यानी कि स्पीड का कॉइल यानी कि जो सबसे लो स्पीड का कॉइल होगा वो पतला होगा, और जो मोटा वाला वायर होगा वो मेरा इस कॉइल का जो कि कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है उसका कनेक्शन होगा। तो हम क्या करते हैं, हम सबसे पहले इसको जोड़ लेते हैं और जोड़ने के बाद फिर हम दिखाते हैं आपको। जैसा कि हमने बताया कि ये वाला वायर मेरा टूटा हुआ था, जिससे ये हो सकता है कि कंटिन्यूटी ना बताए। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने इस वायर को जोड़ दिया और ये मेरा स्पीड का वायर जो कि टूट गया था, यानी कि खोलते वक्त और छोटा हो गया था, तो हम उसमें भी एक ठो वायर डालकर और इसको बड़ा कर दिए। अब चलिए चेक कर लेते हैं क्या मेरा अब ये कॉइल सही हुआ। देखिए इससे पहले हम चेक किए थे तो यहाँ से और यहाँ पर मेरा सीरीज बल्ब ग्लो नहीं हो रहा था। अगर ये मेरा कॉइल सही हो गया होगा तो यहाँ से यहाँ पर अब सीरीज बल्ब ग्लो करेगा। देखिए ये मेरा यहाँ से यहाँ पर ग्लो करने लगा, और यहाँ से फिर हम यहाँ से और यहाँ पर चेक कर रहे थे तो मेरा बल्ब ग्लो नहीं हो रहा था, और यहाँ से भी अब यहाँ से भी यहाँ पर चेक करेंगे तो मेरा बल्ब ग्लो होगा। देखिए ये बल्ब ग्लो होने लगा, यानी कि इससे ये पता चला कि अब ये मेरा कॉइल ये और ये दोनों कॉइल सही हो गया। अब देखिए अब क्या करेंगे, हम ये यहाँ से अब रखेंगे और यहाँ पर चेक करेंगे। देखिए इससे ये भी पता चला कि मेरा 1 2 इधर का भी कॉइल सही है और इधर का भी कॉइल सही है। तो अब मेरा लोड कॉइल भी बताना चाहिए कॉमन से, और ये मेरा ब्लैक वायर पर बताना चाहिए, और मेरा स्टार्टिंग वायर पर भी बताना चाहिए। इसलिए ये पता चला कि अब मेरा कॉइल सही हो गया। इस वायर के टूटने के कारण ये मेरा कूलर नहीं चल पा रहा था, यानी कि हो सकता है इसमें पानी गया हो। पानी वैसे तो गया नहीं है, तो एल्युमिनियम का वायर है वैसे हो जाता है, थोड़ा बहुत टूट जाता है। तो अब हम क्या करेंगे, तो अब हम सीधा जिस तरह से लूप इसमें निकला था उस तरह से लूप निकाल देंगे। तो काफ़ी लोग ये कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर हम इसमें, कुछ लोग, एक कमेंट भी मेरा आया था कि सर इसका हम कनेक्शन किस तरह से करें, 3 स्पीड का कनेक्शन किस तरह से किया जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही आसान है 3 स्पीड का कनेक्शन। सबसे पहले आपको एक चीज़ जानना बहुत ज़रूरी होता है कि इसमें कॉमन किस तरह से करें। अगर आपको कॉमन करने आ गया या फिर कॉमन करने का आपको नहीं जानकारी है तो आप मेरा पिछले 2-3 वीडियो पर जाइए। कूलर किस तरह से कॉमन किया जाता है, मोटर किस तरह से कॉमन किया जाता है, और 2 ब्लेड फराटा फैन किस तरह से कॉमन किया जाता है, आपको मेरे चैनल पर वीडियो मिल जाएगा। और बहुत ही बेसिक या फिर बहुत ही मतलब बढ़िया तरीक़े से कॉमन करना बताया गया है, किस तरह से कॉमन किया जाता है। तो आप सबसे पहले 3 स्पीड का कनेक्शन करने से पहले आप कॉमन करना जान जाए, उसके बाद आप आगे कुछ कर पाएंगे। तो देखिए ये हुआ मेरा कॉमन, ये हुआ मेरा कॉमन। तो सबसे पहले हम आपको बताएं कि इसमें कॉमन करना आपको आना चाहिए। इसमें मेरा ब्लू वायर आएगा, बचा एक स्टार्टिंग का वायर। सबसे पहले हम आपको स्टार्टिंग का कनेक्शन करना बताएंगे। देखिए इसमें हम आपको ब्लू वायर या फिर आप किसी भी तरह का वायर जोड़ सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर कंपनी ब्लू वायर ही देता है। तो आप इसमें ब्लू वायर जोड़ लें। उसके बाद बचा मेरा स्टार्टिंग का एक सिरा, तो ये एक सिरा कैपेसिटर के एक वायर में जाएगा, यानी कि इससे आप कैपेसिटर के लिए एक वायर को निकाल दें। और बचा देखिए, जैसे ही इस तरह से आप यहाँ से यहाँ पर एक ठो मेरा स्टार्टिंग का एक ठो
सिरा बचा, तो उसी तरह एक ठो मेरा लोड का भी एक ठो सिरा आएगा। तो जो मेरा एक लोड का सिरा आएगा यानी कि ये हो गया, तो इसमें हम एक ब्लैक का वायर देंगे और इसी में एक ठो हम कैपेसिटर का वायर देंगे। देखिए ये मेरा कैपेसिटर के लिए हो जाएगा, इसी में देखिए जुड़ा हुआ है, ये मेरा कैपेसिटर के लिए हो जाएगा और ये मेरा ब्लैक वायर जो कि सबसे हाई स्पीड के लिए हो जाएगा। और देखिए अब यही कॉइल यहाँ से देखिए इस कॉइल में स्पीड आया होगा, तो ये कॉइल जो कि बीच में कनेक्शन गया होगा, यानी कि इस कॉइल में देखिए इसमें 2 ठो कॉइल डाला हुआ है और इसमें भी 2 कॉइल डाला हुआ है। देखिए वैसे हम आपको समझाएंगे तो थोड़ा बहुत समझना आपको मुश्किल हो जाएगा, तो हम अपना तरीका से आपको नेक्स्ट वीडियो में समझाने का कोशिश करेंगे। फिर भी हम आपको थोड़ा बेसिक देते हैं। ये हो गया मेरा ब्लैक, ये हो गया मेरा वाइट और ये हो गया मेरा रेड, जो कि इस कॉइल में एक ठो कॉइल डाला है, ये ब्लैक के लिए हो जाएगा और इसके आउट सिरा में जो कनेक्शन होगा ये मेरा व्हाइट के लिए हो जाएगा। और इस कॉइल में जो इन हुआ, अब इसके देखिए यहाँ पर इन हुआ, देखिए इस कॉइल में इन हुआ, अब इस कॉइल में जो स्पीड कॉइल डाला हुआ है, अब इसके आउट सिरा से मेरा रेड वायर जाएगा, यानी कि ये मेरा 3 स्पीड का कनेक्शन इस तरह से होगा। तो हम इसमें सबसे पहले क्या करेंगे, हम पुराना वाला वायर को ही इसमें यूज में लेंगे। अभी सही है, खराब नहीं है पुराना वाला वायर। जैसा कि हम आपको बताएं कि ये मेरा ब्लू वायर होगा, तो हम इसमें ब्लू वायर को अटैच कर लेते हैं जो कि कॉमन के लिए होगा। देखिए हम इसमें यहाँ पर इस तरह से ब्लू वायर को अटैच कर लिए। देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो गया होगा, लेकिन इससे कोई घबराने की बात नहीं है, ये काफ़ी जानकारी वाला वीडियो है। देखिए इसमें हम बताएं ब्लू वायर जोड़ दिए। अब ये हो गया मेरा ब्लैक, यानी कि हाई स्पीड के लिए, तो हम इसमें अब ब्लैक वायर को भी इस तरह से अटैच कर लेते हैं। देखिए ये मेरा ब्लैक हो गया, इसमें भी हम थोड़ा सा इस तरह से स्लिप पाइप चढ़ा लेंगे। अब हम इसमें आपको बताए हैं कि ये कैपेसिटर के लिए वायर जाएगा। देखिए ये हो गया मेरा येलो वाला जो कि कैपेसिटर के लिए वायर गया था, हम इसको इसी में इस तरह से अटैच कर देते हैं। फ्रेंड्स, हम पुराना वाला वायर को ही यूज में ले रहे हैं। ये हो गया मेरा ब्लैक, थोड़ा सा हम इसको इस तरह से चढ़ा देते हैं, नहीं तो ये टूटने का डर बना रहता है। हम इसको इस तरह से ब्लैक येलो वायर को इसमें जोड़ लिए। अब बचा मेरा ये एक कैपेसिटर के लिए वायर, तो देखिए हम इसमें भी एक वायर को इस तरह से पहले स्लिप को चढ़ा लेते हैं ताकि ये कहीं आप दूसरे कॉइल में टच ना हो। इसमें भी हम येलो वायर को जोड़ देंगे जो कि ये भी मेरा कैपेसिटर के लिए ही होगा। देखिए इस तरह से आप भी जोड़ लीजिए। फ्रेंड्स, कूलर वाइंडिंग पर भी मेरे चैनल पर हो सकता है वीडियो नहीं हो, मिलेगा आपको, थोड़ा सा समय के कारण आपको वीडियो नहीं दे पा रहे थे, लेकिन कोशिश रहेगा कि आपको दे। देखिए इसमें हम जैसा कि आपको बताया है वाइट वायर का कनेक्शन होगा, तो हम इसमें वाइट वायर का भी देखिए इस तरह से सिंपली कनेक्शन कर लिए। हम फ्रेंड्स इस तरह से 3 स्पीड को वाइंडिंग नहीं करते हैं, वैसे करते हैं लेकिन ये उतना लास्टिंग नहीं होता है। हम आपको अपना एक तरीका ज़रूर देंगे जी किस तरह से हम 3 स्पीड को वाइंडिंग करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम इसी स्लेविंग का भी यूज कर रहे हैं। अब बचा मेरा आखिरी रेड वायर, तो देखिए जैसा कि हम आपको बताएं हैं कि रेड वायर को हम इसमें इस तरह से अटैच कर देंगे। देखिए हमने रेड वायर को भी इसमें अटैच कर दिया। अब हम सिंपली क्या करेंगे, देखिए हम अब इसको इस तरह से अटैच तो कर लिए। अब हम बारी बारी से एक बार ऐसे ही बिना
इसको बांधे एक बार सीरीज से ज़रूर चेक कर लेंगे क्या मेरा कॉइल सही हुआ या फिर से वही दिक्कत में कॉइल है। तो आखिर हम क्या करेंगे, तो अब हम देखिए, हम सबसे पहले स्टार्टिंग में हम जब वीडियो को स्टार्ट किए हैं तो हम आपको लूप चेक करके बताए हैं। आप उस समय देखे होंगे कि मेरा एक भी कॉइल सिर्फ एक कैपेसिटर को छोड़कर नहीं बता रहा था। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस ब्लैक वायर को इस तरह से उठाएंगे और एक बार सीरीज से टच करेंगे। देखिए मेरा ग्लो होने लगा, ये मेरा ग्लो होने लगा। अब हम इस तरह से रेड वायर को उठाएंगे, ये भी मेरा ग्लो होने लगा। अब फिर वाइट वायर को उठाएंगे, ये भी मेरा ग्लो होने लगा। अब बचा मेरा 2 कैपेसिटर का वायर। उस टाइम तो एक कैपेसिटर का वायर बता रहा था, तो इस टाइम भी एक बताएगा और ये दोनों भी बताएगा। यानी कि इससे हमको ये पता चल रहा है कि मेरा बिल्कुल कॉइल रेडी हो गया है, मेरा कॉइल सब बताने लगा। यानी कि अब मेरा कॉइल का समस्या थोड़ा सा भी नहीं है। फ्रेंड्स, अगर आप कॉइल चेक कर रहे हैं कूलर का, तो आपका रीडिंग यानी कि आपका सीरीज सभी पर ग्लो होना चाहिए। अगर एक पर भी ग्लो नहीं हो रहा है, स्पीड को छोड़कर, अगर स्पीड मान लीजिए ब्लैक नहीं बता रहा है तो आपका, और रेड और वाइट बता रहा है तो आपका ब्लैक सिर्फ नहीं चलेगा, वाइट और रेड चलेगा। वैसे तो ब्लैक नहीं बताएगा तो वाइट रेड नहीं चलेगा, क्योंकि पूरा बंद हो जाएगा। अगर मान लीजिए आपका व्हाइट नहीं बता रहा है और रेड और ब्लैक बता रहा है तो आपका 2 स्पीड पक्का चलेगा। रेड नहीं बता रहा है, व्हाइट नहीं बता रहा है तो आपका एक लूप नहीं चलेगा, एक या दोनों नहीं चलेगा, लेकिन ब्लैक जरूर चलेगा। तो आप इस तरह से चेक करें। सबसे ज़्यादा जरूरी होता है इस कैपेसिटर को बताना। आप कॉमन से चेक करिएगा, और ये कैपेसिटर पर दोनों सीरीज का एक भी, मान लीजिए एक पर ग्लो नहीं हो रहा है और एक पर ग्लो हो रहा है, तो समझ लीजिए आपका कूलर कभी नहीं चलेगा, क्योंकि यही कैपेसिटर का और यही एक लाइन का पॉइंट होता है। तो इस तरह से आप समझ गए होंगे कूलर का कनेक्शन कैसे किया जाता है। अब हम इसको फटाफट बांध कर और इसको सिलाई करके हम आपको वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करेंगे और उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि हमने इसका सिलाई काफ़ी बेहतर तरीके से कर दिया है। अब हम एक बार फाइनली इसको फिर से चेक कर लेंगे क्या मेरा कनेक्शन सही हुआ या फिर से बांधने में कहीं टूट गया। ज़्यादातर होता है कि बांधते वक्त इसका कॉइल कहीं ना कहीं से ब्रेक हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, हम ब्लू से चेक करेंगे, यहाँ से चेक करेंगे, ब्लैक, रेड, वाइट, रेड, येलो, और ये फिर यहाँ से भी येलो। यानी कि अब मेरा कॉइल बिल्कुल सही तरीके से हो गया, यानी कि कॉइल बढ़िया तरीके से रिपेयर हो गया। अब हम इसको सीधा सेट करते हैं और सेट करके हम फिर चालू करके आपको दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि हम आपको बताए हैं, इसका कॉइल बिल्कुल रेडी हो गया। तो हम इसमें कैपेसिटर का दोनों वायर को भी इसमें अटैच कर रखा है। अब हम क्या करेंगे, अब हम सीधा इसमें और एक वायर को कॉमन में भी इस तरह से जोड़ रखा है। देखिए, हम आपको दिखाने के लिए इसको इसमें जोड़ रखा है। तो हम सबसे पहले इसको सीरीज वायर में दे देंगे, सप्लाई को सीरीज में डाल देंगे और इसको हम एक बार चालू करके सीरीज में ही देखते हैं। देखिए, ये सीरीज में मेरा इस तरह से मूव कर रहा है। अब हम थोड़ा सा इसमें हाउसिंग है, तो हम इसका हाउसिंग दुकान पर जरूर ठीक करेंगे। हम आपको चेक करने के लिए इसको सेट कर लिए। अब हम इसको डायरेक्ट में एक बार चेक करके देखते हैं। देखिए, ये थोड़ा सा हम इसको धक्का देने का कोशिश करेंगे। देखिए, ये मेरा बिल्कुल मोटर चालू हो गया। तो फ्रेंड्स, हम दुकान पर देखिए, ये मेरा बिल्कुल मोटर चालू हो गया। तीनों स्पीड पर ही काम करेगा। लो, हाई
और मीडियम। फ्रेंड्स इसमें थोड़ा सा आवाज़ आ रहा है, तो हम इसमें क्या करेंगे, हम इसको दुकान पर ले जाकर और इसमें वाशर डालकर इसका हाउसिंग बंद करेंगे। तो फिलहाल फ्रेंड्स मेरा कॉइल रिपेयर पर वीडियो था, हम आपको कॉइल रिपेयरिंग पूरा बिल्कुल बेहतर तरीके से बताया। इसमें किस तरह से कॉइल को रिपेयर किया जाता है, किस तरह से इसका कनेक्शन भी होता है, हमने कनेक्शन को भी थोड़ा सा बताया, और कॉइल में फॉल्ट को फाइंड किस तरह से किया जाता है, ये सबसे बेहतर जानकारी था, वो हम आपको बताए हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। फ्रेंड्स अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करें, नीचे कमेंट करें और चैनल को हमारे सब्सक्राइब जरूर करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो या फिर कोई भी नया टॉपिक पर वीडियो चाहिए हो तो नीचे कमेंट जरूर करें, हम कोशिश करेंगे कि उस टॉपिक पर आपको वीडियो दे पाए। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे किसी अगले वीडियो में।